असलाम अलेकुम फ्रेंड इस इस निमायरा, I hope you are all fine, welcome back to my channel with another videos and tips, आज में इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, वैसलीम का यूज करने के method in winter, इसको आप वैसलीम हैक्स भी कह सकते हैं, winter में सबकी स्किन ड्राइ और रफली मज़र आती है, लेकिन वैसलीम को यूज करने से आपकी स्किन बोकुत ज्यादा स्मूथ हो जाती है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें, चलें तो नार में आप वैसलीन को अपने फेस पर लगा कर अच्छी तरह मसाज करें, दो से तीन मिनट के बाद किसी भी टिशू या स्पंच के साथ साफ करके फेस अच्छी तरह दो लें, आपका मेक अप बहुत अच्छी तरीके से साफ हो जाएगा बालों की जिल्स, जिल्स को कलर के दाग से बचाने के लिए अपने बालों को रंगनी से पहले वैसलीन का इस्तवाल करें, ताकि कलर से आपके जिल्स मतासिर नाओ और दाग से बची रहे नाकनो के जिस मौसमी जिल वैसलिन से नाकनो के जिस मौसमी जिल पर मिसाज करें ये तकरीबन आपने हफते में 2-3 दफ़ा इसका मिसाज लाजमे करना है ताकि आपकी जों सी डैमिज स्कीन नेरा वो रिमूब हो जाए टिप नमबर 3 लंबी पलके नारियल का तेल और वैसलिन मिलाएं और सोने से पहली पलकों पर डेली लगाएं इससे आपकी पलके बहुत लंबी और गनी नजर आएंगे 3-4 देस के योज से ही आपको इसकी बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे कील महाँ से कील महाँ से खत्म करने के लिए वैसलिन की मोटी टैम उपर लगाएं 15-20 मिनट के बाद अपना फेस अच्छी तरह किसी भी सोप से वाश कर ले हफते में 3-4 दफ़ा की इस्तमाल से आपको इसकी बहुत अच्छे रिजल्ट नजर आएंगे और आपके कील महाँ से पर्मनेंटले तोर पर रिमूव हो जाएंगे फटी एरियों के लिए वैसलिन में विक्स बाम मिलाकर एरियों पर लगाएं और जराबे पहले सुबह उठकर इसे अच्छी तरह वाश कर ले हफ्ते में दो से तीन दफ़ा की इस्तेमाल से आपकी एडिया नरमो मिलाईम हो जाएंगे होंटों की नर्मी के लिए एक अच्छी मिक्तार में वैसिन अपने होंटों पर लगाएं रात को सोने से पहले होंटों पर इसका मिज़ाज करें और पूरी रात लगा रहने दें तो से थ्री टाइम के योज से ही आपके होंट बहुत प्यारे और नर्मों मलाइम हो जाएंगे जी तो ये थी आज की मेरी वीडियो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अपनी दुआ में याद रखें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त अलाहाफिज